खारिया मीठापुर गांव है, जोधपुर डिस्ट्रिक्ट है। मेरे अटू L4 L5 मुनस दबीड़ी और इन्हें मैं डॉक्टरों ने चेकअप भी करायो, MRI भी कराई। पहला मैंने डॉक्टर से सलाह लेकर के उनका भी ट्रीटमेंट लिया था, लेकिन बाद में मेरे को काफ़ी वो मतलब रिलीफ नहीं मिला था। फिर मैंने ये अपना ऐड देख के फ़ोन से मैंने संपर्क किया। उसके बाद में मैं यहाँ आया। डॉक्टर मंगललाल जी संपर्क किया आपने? हाँ, मंगललाल जी डॉक्टर साहब से संपर्क किया। उनके बाद में मैं यहाँ आया। आने के बाद मुझे अब 15 दिन का ट्रीटमेंट पहले लेके गया था, वापस 15 दिन बाद में यहाँ वापस आया हूँ मैं। अब मैं तीसरी बार वापस आया यहाँ, तो अब काफ़ी बॉडी के अंदर मेरे को आराम है। मतलब पहली बार आप दिखाने आए, उसके बाद आप 2 बार दिखा, जो तीसरी बार आए हो? पहले तो मैं चल भी नहीं पाता था, चलने में भी मैं नहीं पाता, चलने में बहुत तकलीफ, बहुत परेशानी